बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम वीवर्स, आज हम आपको ये प्यारा सा नेक डिज़ाइन बनाकर दिखाएंगे। ऐसे बोट नेक पर हम आपको फ्रिल लगाना बताएंगे। तो वीडियो को स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले हम बुकरम लेंगे। बुकरम को हमने डबल किया हुआ है। डबल करके बुकरम की चौड़ाई 4.5 इंच है और बुकरम की लंबाई 5 इंच है। अब हम बुकरम की चौड़ाई की तरफ 4 इंच पर मार्क करेंगे और लंबाई की तरफ हम 5.5 इंच पर मार्क करेंगे। अब हम नेक के लिए राउंड शेप बना लेंगे। अब हम नेक को कट कर लेंगे। बुकरम को हमने कटिंग कर लिया है। अब हम बुकरम को अपनी शर्ट पर पेस्ट कर लेंगे। बुकरम को हमने अपनी शर्ट पर पेस्ट कर लिया है। अब हम शर्ट के ये सेंटर वाले फैब्रिक को कट कर देंगे। अब हम ट्राउज़र का उरेब कपड़ा लेंगे पाइपिंग के लिए। ऐसे हम उरेब पाइपिंग को कट करेंगे। ये देखेंगे ये कपड़ा हमारा उरेब है। ऐसे हम उरेब पाइपिंग को कट कर लेंगे। अब हम सेंटर में से पाइपिंग को कट करेंगे। ये हमने पाइपिंग को कट कर लिया है। अब हम पाइपिंग के सेंटर में ऐसे ज्वाइंट लगा लेंगे। सेंटर से ऐसे हम पाइपिंग को स्टिच कर लेंगे। ऐसे हमने सेंटर से पाइपिंग को ऐसे स्टिच कर लिया है। अब हम पाइपिंग को एक तरफ से ऐसे फोल्ड करके यहाँ सिलाई लगा लेंगे। ऐसे हमारी पाइपिंग रेडी हो गई। अब हम शर्ट लेंगे। शर्ट के नीचे फ्रंट साइड पर ऐसे हम पाइपिंग को रखेंगे और बुकरम के ऊपर हम एक एक पैर के फासले पर सिलाई लगाएंगे। इस पाइपिंग को हम बारीक नहीं लगाएंगे, थोड़ा मोटा लगाएंगे। अब हम पाइपिंग को ऐसे बैक साइड पर फोल्ड करके यहाँ सिलाई लगाएंगे। ऐसे हमने पाइपिंग को स्टिच कर लिया है। अब हम यहाँ 1 इंच पर मार्क करेंगे और यहाँ हम स्ट्रेट लाइन ड्रॉ करेंगे। ऐसे हम 11 इंच तक लाइन ड्रॉ करेंगे, 11 इंच तक। अब हम ट्राउज़र की सीधे कपड़े की ये पट्टी लेंगे। इस पट्टी की चौड़ाई तकरीबन 1.5 इंच है। इस पट्टी को हम ऐसे डबल फोल्ड करेंगे और यहाँ हम शर्ट के ऊपर ऐसे रखकर स्टिच कर लेंगे। नीचे से हम पट्टी को ऐसे फोल्ड करेंगे। ये हमने पट्टी को शर्ट के साथ स्टिच कर लिया है। अब हम ये ट्राउज़र का फैब्रिक लेंगे।
इस फैब्रिक की चौड़ाई 4 इंच है। इस फैब्रिक की हम फ्रिल बनाएंगे। इस फैब्रिक को हम ऐसे डबल फोल्ड करेंगे और यहाँ हम सिलाई लगाएंगे। इस फैब्रिक की लंबाई हम काफ़ी सारी लेंगे, तकरीबन 1.5-2 गज़ लेंगे। ये हमने सिलाई लगा ली। अब हम फ्रिल को सीधा कर लेंगे। फ्रिल को सीधा करके हम प्रेस कर लेंगे। फ्रिल को हमने प्रेस कर लिया है। ये जो हमने सिलाई लगाई थी ये बिल्कुल बैक साइड पर ऐसे सेंटर में आ जाएगी। अब हम पल्स लेंगे, हैंड स्टिच करके हम फ्रिल बनाएंगे। अब हम नीडल में ऐसे पल्स डालेंगे और ऐसे हम फ्रिल तैयार करेंगे। इसी तरह हम पूरी फ्रिल को तैयार करेंगे। फ्रिल को हमने रेडी कर लिया है, ये देखें। अब हम शर्ट लेंगे। शर्ट पर हम नेक के साथ ऐसे फ्रिल को रखेंगे। ऐसे हम हैंड स्टिच करेंगे। फ्रिल को हम हैंड स्टिच करके नेक के साथ स्टिच करेंगे। ऐसे हमने फ्रिल को नेक के साथ स्टिच कर लिया है और पट्टी के साथ ऐसे हमने बटन लगा लिए हैं। तो अगर आपको हमारी वीडियो अच्छी लगी हो तो हमारी वीडियो को लाइक करें, शेयर करें।